हाँ फ्रेंड्स, ये हमारे पास टाटा का हेक्सा डीजल इंजन है। इसमें हो क्या रहा है, जब भी हम गाड़ी को मतलब क्रैंक कर रहे थे तो कुछ साइलेंसर में झिल करके कुछ साउंड आ रहा था। बहुत इसमें दीवाना बन गया भाई। लगभग 1 घंटा पूरा चेकअप करने के बाद फॉल्ट क्या पता चला, इसके अंदर ऐसे साइलेंसर का पाइपलाइन बिछा हुआ रहता है, आपको पता है, बिल्कुल एल बना हुआ रहता है स्नैक की तरह। तो इसमें हो क्या रहा है, इसके अंदर वाला जो पार्ट्स है वो क्रैक कर चुका है। अभी मैं इसके ऊपर पाँव से दबा के और इसको ऐसे पकड़ के हिलाऊंगा तो साउंड सुनिएगा, कभी कभी एक बार आएगा। तो अभी देखेंगे, देखिएगा, सुनिएगा, यहाँ से कुछ साउंड आ रहा है। यहाँ अगल बगल से इतना गाड़ी आ रहा है दोनों साइड से कि हम आपको साउंड सुना नहीं पा रहे हैं। अभी देखेंगे, मतलब इसमें झिल करके साउंड आ रहा है इसके अंदर। अब इसको रेडी कैसे करना है, तो इसको फाड़ना पड़ेगा मुझे, ठीक है।